साहस होम्योपैथिक चैनल पर आपका स्वागत है। चैनल के माध्यम से हम जानेंगे डॉक्टर नवीन चंद्र पांडे द्वारा विभिन्न बीमारियों का होम्योपैथिक पद्धति से उपचार। नमस्कार दोस्तों, हमारे साहस होम्योपैथिक चैनल में आप लोगों का स्वागत है। मैं डॉक्टर एनसी पांडे, नवीन चंद्र पांडे, होम्योपैथिक विधि से, होम्योपैथिक पद्धति से समस्याओं का समाधान बताने के लिए प्रस्तुत हो रहा हूँ। जो आज का टॉपिक है बेस्ट होम्योपैथी की कफ सिरप बताने जा रहा हूँ, जो ड्राई कफ में और ड्राई कफ में काम आएंगे और बाकी खांसी में भी काम आएंगे और खांसी में भी काम आएंगे। साथ में जो अस्थमा वाली खांसी है उसमें भी काम आएंगे। 5 कफ सिरप बता रहा हूँ, आपके वहाँ आपके नज़दीक के स्टोर में जो भी अवेलेबल है आप वो ले लीजिएगा। मैं बेस्ट से बेस्ट बताने की कोशिश कर रहा हूँ, जिसके बेस्ट से बेस्ट रिजल्ट हैं। और सबके बारे में थोड़ा थोड़ा बता देता हूँ कि कौन किस किस चीज़ में और काम आ सकता है। तो इससे पहले आप लोगों से विनती करूंगा, जो भी आज पहली बार वीडियो देख रहा है, तो हमारे इससे पहले बहुत वीडियो आ चुके हैं, लगभग 250 से ऊपर वीडियो हमारे हो चुके हैं। तो लाइक का बटन, सब्सक्राइब, नए मेहमान को कि सब्सक्राइब जरूर करें और साथ में बेल आइकन को दबाते रहें, ताकि आपको और लेटेस्ट से लेटेस्ट वीडियो मैं बना के पेश करता रहूँ, भेजता रहूँ। और साथ में अच्छा लगने पर लाइक का बटन जरूर दबाएँ। अपने दोस्तों को फेसबुक में, व्हाट्सएप में, इंस्टाग्राम में, ट्विटर में शेयर करना बिल्कुल ना भूलें, ताकि उन लोगों को भी जो हमारा मिशन है कि होम्योपैथिक पद्धति द्वारा हम रोगों का निदान, समस्याओं का समाधान बताने जा रहे हैं, उसमें आप भी भागीदार बनिए। चलिए बिना देरी करे हुए, बिना रुके बता रहा हूँ। 5 कप सिरप में ले रखें। 5 में से 1, 2, 3, 4 कर 5 तक बताऊँगा। सबसे मेरे नंबर में सबसे 5 नंबर पर आता है RS भार्गवा का कोरेक्स। 5 नंबर पर आता है। सबके अलग अलग मत हैं, मेरे मत में 5 नंबर पर आता है। इसके बहुत अच्छे रिजल्ट हैं। और इसमें जो मेडिसिन मिक्स हैं वो ड्राई कफ में भी और बाकी कफ वाली खांसी में भी, दोनों में काम आएंगी। और साथ में एलर्जी ब्रोंकाइटिस, अस्थमा वाली खांसी हो रही है, उसमें भी काम आएंगी। इसमें जो मेडिसिन मिक्स हैं सब मदर नेचर बेस में है। जेस्टिसिया इसमें है, एस्पोडोस्पर्मा इसमें है, यूथिया सेंटा इसमें है, और साथ में इपिकाक इसमें है, पैसिफ्लोरा इसमें है, सब मदर नेचर बेस में है। तो उसको मैं नंबर 5 पर रखूँगा। इसको गर्म पानी से लेंगे, आधे कप गर्म पानी से 2.5 ml सुबह, दिन में, शाम को, तो बहुत से रिजल्ट दिखाई देंगे। या 1 चम्मच ले लेंगे। नंबर 4 में जो मेरे इसमें आता है वो वैक्सीन कंपनी का। वैक्सीन कंपनी हमारे बहुत इंडिया की सबसे अच्छी कंपनी में गिनती है। इसकी नंबर 4 में इसको नंबर रखूँगा, क्योंकि कफ सिरप और भी हैं, और भी अच्छी अच्छी कंपनी के कफ सिरप आते हैं। नंबर 4 पर रखूँगा। बहुत से रिजल्ट है इसके, चाहे ड्राई कफ हो, चाहे फिर एलर्जी ब्रोंकाइटिस वाला कफ हो, चाहे वैसी आपको कफ आ रहा हो, खांसी हो रही है, तो सब में बहुत से रिजल्ट हैं। किसी में भी एलर्जी वाली, मतलब जिससे एंटी एलर्जी वाली दवाई नहीं है, जिससे झूम नहीं आती है, इनसे किसी से भी इनको लगातार सेवन कर सकते हैं। इसमें बहुत ज़्यादा मेडिसिन मिक्स हैं। कुछ मैं आपको मेन मेडिसिन बताऊँगा। पल्सटिला इसमें है, रोमैक्स इसमें है, जेस्टिसिया है, इपिकाक है, साथ में स्पॉन्जाटोस्टा है, और बेलाडोना है, ब्रायनिया है। सब ये 3 पावर मिक्स है, इसमें लोअर पोटेंसी में है। बाकी मदर नेचर बेस में भी है, ड्रोसेरा इसमें है, जिंजर है, सनेगा है, सब मदर नेचर बेस में है। इसको भी जब भी आपको लेना है तो आधे कप गर्म पानी में लीजिएगा, तो ज़्यादा अच्छा रिजल्ट आएगा। 1 चम्मच से लेकर 1.5 चम्मच, 2 चम्मच तक 3 बार लेंगे। नंबर 4 में। नंबर 3 में मेरे पास आता है, जो मैं उकोफीज है, मेडिसिन कंपनी का। बहुत पुरानी कंपनी है, बहुत प्यारी कंपनी है। पहले बैक एंड कॉल करके आती थी, अब ये मेडिसिन कंपनी हो गई है। बहुत से रिजल्ट हैं इसके मैं कहूँगा कि एलर्जी ब्रोंकाइटिस में, दमा वाली खांसी में बहुत से रिजल्ट हैं इसके। कफ निकालने में बहुत से रिजल्ट हैं इसके। दमा वाली खांसी में इसका, दमा वाली खांसी में भी यूज़ कर सकते हैं, और अन्य खांसी में भी आप लोग ले सकते हैं इसको, कि जो भी आपके नज़दीक में अवेलेबल है। अगर ये मिलता है इसको भी खांसी में यूज़ कर सकते हैं, दोनों कफों में। और बाकी तीनों कप में बोलूँगा मैं इसको, ड्राई कप में भी, वैसी खांसी में भी, और दमा वाली खांसी में भी ले सकते हैं इसको। इसमें सारी मेडिसिन जो है इसमें है, मदर नेचर बेस में है, ब्लाटा इसमें है, इपिकाक है, जिंजर है, और साथ में इसमें ब्रायनिया मदर नेचर बेस में है। 3 बार से लेकर 6 बार से लेकर, कभी सांस फूल ली है तो 3 बार से लेकर 6 बार से ले सकते हैं।
नंबर 2 में जो मेरे पास आता है वो अल्फा कफ WSI कंपनी का है, स्वाबे इंडिया प्राइवेट लिमिटेड का। बहुत ही इंडिया में जो विल्बर स्वाबे है, इसने इंडिया में अपना प्लांट लगा रखा है। उसकी ये मेडिसिन है, बहुत अच्छे रिजल्ट हैं इसके। और विल्बर स्वाबे का अपना एक अपने व्यक्तित्व है, अपना नाम है। इसकी कंपनी इतनी बड़ी है कि इसका नाम ही काफ़ी है, WS विल्बर स्वाबे, बहुत बड़ा नाम है। तो इसके बहुत अच्छे रिजल्ट हैं, दोनों खांसी में, तीनों खांसी बढ़िया रिजल्ट है इसके। अगर ये आपको अवेलेबल होती है तो ये भी आप ले सकते हैं। इसमें भी रूमेक्स है लोअर पावर में, जस्टिस या मदरिंचर बेस में, एपिकाक 1X बेस में है। और इसके अलावा इसमें स्पुंजा टोस्टा है, साइट का है, एंटीमटाड इसमें है, और ड्रोसेरा है, सनेगा है, सब मदरिंचर बेस में है। इसका सेवन भी कर सकते हैं 3 बार से लेकर 6 बार तक, चाहे किसी बार की खांसी हो। परंतु नंबर 1 में जो रखूँगा वो एस्ट्रोडल, एचपीएल कंपनी का एस्ट्रोडल है, इसी को नंबर 1 पर रखूँगा। बहुत ही बढ़िया रिजल्ट है इसके, चाहे एलर्जिक ब्रोंकाइटिस वाली खांसी हो, चाहे दूसरी प्रकार की खांसी हो, किसी भी प्रकार की खांसी में एस्ट्रोडल का लाजवाब है, बहुत ही बढ़िया रिजल्ट है। कोशिश करिए कि पहले आपसे सबसे पहले ये मिल जाए, ये नहीं मिलती है तो अन्य कप से भी बता रखें तो उनका सेवन भी कर सकते हैं। खांसी पूर्ण रूप से ठीक हो जाएगी, बढ़िया, बिल्कुल पूर्ण रूप से ठीक हो जाएगी। नए वीडियो के साथ में कल भी मिलता हूँ। धन्यवाद, नमस्कार।